एक गरीब किसान के पास सिर्फ दो दोस्त थे, एक मुर्गी, एक कबूतर, और रोज वो मुर्गी कांडा बीच कर आटा लाता और कबूतर उसका खत शहर पहुंचाता। एक दिन अंडा गायब हो गया। अगले दिन कबूतर भी नहीं आया। किसान ने पूरा गांव छान मारा, कुछ न मिला। 3 दिन बाद उसकी झोपड़ी के सामने एक बंद डब्बा पड़ा था। उसने हाथ कांपते हुए खोला। अंदर एक इंडा था और एक पर साथ बस एक पर्ची, ये आखिरी तहफा है, अब हम वापस नहीं आएंगे।